ये देखिए, ये दोस्तों, बकचोदी एक वीडियो तोता रोड लेके पर आ चल गए। रहा होता है लेकिन उससे चला नहीं जाता क्योंकि वह प्रेग्नेंट फंस होता है। लेकिन कोई भी उसकी मदद नहीं तोते करता। को बहुत तकलीफ फिर है। वह बहुत रोता है। उसकी आंखों अभी से एक आंसू गिर हंटर रहे होते आदमी हैं। आता है पक्का। फिर अचानक वहां से एक हंटर बॉन गुजर रहा होता है जिसके कंधे पर बहुत बड़ी बंदूक होती है। वह उसे देखता है और उस पर ये दया देखिए। खाता है और उसे अपने साथ हॉस्पिटल ले जाता है, जहां ये पर AI सारे वीडियो डॉक्टर का मिलकर कमाल उसका है। ऑपरेशन करते हैं। फिर वह बहुत सारे छोटे छोटे तोतों को जन्म देता है, लेकिन तोता फिर भी सब्सक्राइब रोने लग कीजिए जाता हमारे है चैनल को क्योंकि और लाइक किसी ने भी उसके हंटर मी और तोते की तकलीफ अभी के तक लिए आप लोग लाइक और सब्सक्राइब चैनल को नहीं किए सब्सक्राइब हैं। नहीं जल्दी